धमकी दे रहे हो? मारो। कैसे मारते हो? हम खड़े हैं, मारो। अरे चुप चुप चुप, मारो मारो मारो। हाँ तुझे मारूंगी, मगर ऐसे पति देव तुझे मारूंगी तड़पा तड़पा के का दीदी हारा काबू फेरती है। लेकिन ये हविस तुम्हारी कभी पूरी नहीं हो सकती। अगर ज्यादा बोला ना तो तेरे सोच ले। हाँ नंबर बोलो। तेरा लीकम चाप सोच ले। सेनापति जी आप ज्यादा देर मत लगाओ। आप नंबर बोलिए। जितना तुम देर लगाते रहोगे अबे का सुन ले कथा। अब ना मारो हूँ कह रही बुढ़ाऊ ना खोखी की सिरप रख के पी ले दे तो मारा ही मेरा को पी। खोखी आवत थी। तुमको नहीं अरे पता राम कर के टीवी तो नहीं होई गए मुंह दाओ। टीवी तो रह भाई ओमा बीसी आ रहा रही। बक